मेरे पास आया था आईफोन XR आया था जो 17 में कन्वर्ट हुआ था। इसमें टच नहीं चल रहा था, ये भी रिपेयर हो चुका है, देख सकते हैं। 14 प्रो आया था इसमें जो कि हर 3 मिनट में रिस्टार्ट हो रहा था, ये भी हम लोग ने रिपेयर कर दिया है, देख सकते हैं। पूरा चालू है, टेस्टिंग पे है। 1 घंटे से चेक किया, अभी रिस्टार्ट नहीं हो रहा है। 14 प्रो है, हर 3 मिनट में रिस्टार्ट होता है, इसका भी सोल्यूशन हम लोग ने रिपेयर कर दिया है। और आया था 15+ डेट था पूरी तरह से, इसको भी हम लोग ने चालू कर दिया है। ये बंद था, ये शॉर्टिंग होने की वजह से बंद हो गया था, हम लोग ने इसको भी रिपेयर कर दिया है।